स्टेथोस्कोप द्वारा महसूस की जाने वाली हृदय ध्वनि वॉल्वों के बंद होने और खुलने के कारण होती है। ध्वनि का निर्माण लयबद्ध होता है। पहली ध्वनि तेज होती है जिसे लब कहते हैं और इसकी अवधि 0.16 से 0.90 सेकंड होती है। यह वेंट्रिकुलर सिस्टोल की शुरुआत में एट्रियोवेंट्रिकुलर वी के बंद होने के कारण होती है। दूसरी ध्वनि कम अवधि की होती है जिसे डब कहते हैं जो 0.10 सेकंड की होती है। यह वेंट्रिकुलर सिस्टोल के अंत में सेमी लूना वाल्व के बंद होने के कारण होती है। वयस्कों में हृदय प्रति मिनट लगभग 72 से 80 बार धड़कता है। वेंट्रिकुलर सिस्टोल रक्त प्रवाह के कारण धमनियों में खिंचाव की लहर पैदा करता है। इसे एट्रियल पल्स कहा जाता है। S2 और S1 के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। S1 और S2 के बीच के अंतर को सिस्टोल के रूप में जाना जाता है और यह उस समय की अवधि को दर्शाता है जब हृदय सिकुड़ता है। S2 और S1 के बीच के स्थान को डायस्टोली के रूप में जाना जाता है और यह उस समय की अवधि को दर्शाता है जब हृदय आराम करता है। यह चित्र वास्तव में उपयोगी है क्योंकि यह हृदय चक्र के माध्यम से एक आंदोलन को दर्शाता है और हृदय ध्वनियों को समय के संबंध में दर्शाता है कि वे हृदय संकुचन या विश्राम के दौरान, पहले या बाद में हैं। आइए S1 और S2 हृदय ध्वनियों पर करीब से नजर डालें। S1 हृदय ध्वनि को आमतौर पर लव शब्द की तरह और S2 हृदय ध्वनि डब के रूप में वर्णित किया जाता है। आइए हृदय ध्वनियों को रखें ताकि आप इसे बेहतर ढंग से समझ सकें। आइए अब S1 और S2 हृदय ध्वनियों के कारणों पर करीब से नजर डालें। S1 हॉट साउंड तब होता है जब ट्राइक्पिड और माइट्रल वाल्व एक साथ बंद हो जाते हैं। इसके बाद वेंट्रिकुलर संकुचन होता है जिसे सिस्टोली भी कहते हैं और यह पल्मोनरी और एओर्टिक वाल्व से खून को बाहर निकालता है और S2 हॉट साउंड तब होता है जब पल्मोनरी और एओर्टिक वाल्व बंद हो जाते हैं। इसके बाद दिल की मांसपेशियों में आराम की अवधि होती है जिसे डायस्टीली कहते हैं जिसके बाद हृदय चक्र फिर से शुरू हो जाता है। आइए अब इस एनिमेशन के साथ हॉट साउंड को जोड़ते हैं। चार हॉट वाल्व और उनकी संबंधित हॉट साउंड को निम्नलिखित शारीरिक क्षेत्रों में ऑस्कल्टेट किया जा सकता है। अब S3 पर चलते हैं जिसे तीसरी हॉट साउंड भी कहा जाता है। यह हॉट साउंड S2 के ठीक बाद शुरुआती डायस्टीली के दौरान होता है। केंटकी शब्द का इस्तेमाल अक्सर S1 और S2 के संबंध में तीसरी हॉट साउंड के समय को दर्शाने के लिए किया जाता है। आइए हॉट साउंड को जोड़ते हैं ताकि आप इसे बेहतर ढंग से समझ सकें। S3 हॉट साउंड कैसे होता है इसे बेहतर ढंग से समझने के लिए हमें अपने एनिमेशन में कुछ रक्त प्रवाह जोड़ना होगा। पहली हृदय ध्वनि ट्राइक्पिड और माइट्रल वाल्व के बंद होने के कारण होती है और दूसरी हृदय ध्वनि पल्मोनरी और एओर्टिक वाल्व के बंद होने के कारण होती है। S3 हृदय ध्वनि डायस्टली के दौरान वेंट्रिकल्स के तेजी से भरने से उत्पन्न होती है। इससे श्रव्य कंपन उत्पन्न होते हैं जिन्हें S3 हृदय ध्वनि के रूप में सुना जाता है। आइए अब एनिमेशन में हृदय ध्वनियां जोड़ें। हम धीमी गति से शुरू करने जा रहे हैं, लेकिन फिर हम इसे वास्तविक समय में गति देंगे। S3 हृदय ध्वनि एक कम आवृत्ति वाली ध्वनि है जिसे हृदय के शीर्ष पर स्टेथोस्कोप की घंटी के साथ सबसे अच्छा सुना जाता है। इसे डायस्टली के शुरुआती दिनों में सुना जाता है और इसे अक्सर वेंट्रिकुलर गैलप के रूप में जाना जाता है। यह तेजी से वेंट्रिकुलर भरने के कारण होता है जो वेंट्रिकल और टॉरिन पैपिलरी मांसपेशियों को फैलाता है। S3 हृदय ध्वनि एक शारीरिक घटना है और इसे सामान्यतः बच्चों और 30 वर्ष से कम आयु के स्वस्थ वयस्कों में सुना जा सकता है। लेकिन S3 हृदय ध्वनि एक असामान्य खोज भी हो सकती है और यह आमतौर पर कार्डियोमायोपैथी, महाधमनी और माइट्रो रेगुर्गिटेशन और कंस्ट्रक्टिव पेरिकॉर्डिटिस जैसी पैथोलॉजी में पाई जा सकती है।
आइए अब चौथी हृदय ध्वनि पर नजर डालते हैं, जिसे S4 भी कहा जाता है। S4 हृदय ध्वनि S1 से ठीक पहले डायस्टीली के अंत में होती है। टेनेसी शब्द का उपयोग अक्सर चौथी हृदय ध्वनि द्वारा उत्पन्न लय का वर्णन करने के लिए किया जाता है। आइए हृदय ध्वनि को जोड़ते हैं ताकि आप इसे बेहतर ढंग से समझ सकें। आइए अब ध्यान से देखें कि चौथी हृदय ध्वनि अब क्यों होती है। क्योंकि S4 हृदय ध्वनि S1 से कुछ समय पहले होती है। मैंने हमारे ग्राफिकल प्रतिनिधित्व को बदल दिया है ताकि यह अब डायस्टीली से शुरू हो और सी पर समाप्त हो। डायस्टीली के दौरान रक्त एट्रिया और वेंट्रिकल्स में प्रवाहित होता है और चौथी हृदय ध्वनि तब होती है जब एट्रियल संकुचन रक्त को असामान्य गैर अनुरूप वेंट्रिकल्स में धकेलता है। इससे श्रव्य कंपन उत्पन्न होता है जिसे S4 हृदय ध्वनि के रूप में सुना जाता है। S1 हृदय ध्वनि ट्राइकपिड और माइटल वाल्व के बंद होने से उत्पन्न होती है और S2 हृदय ध्वनि पल्मोनरी और एओर्टिक वाल्व के बंद होने से उत्पन्न होती है। आइए अब हृदय ध्वनियां जोड़ते हैं ताकि आप इसे काम करते हुए देख सकें। हम इसे धीमी गति से शुरू करेंगे और फिर इसे वास्तविक समय में तेज करेंगे। S4 हृदय ध्वनि स्टेथोस्कोप की घंटी के साथ कार्डियक एपेक्स पर सबसे अच्छी तरह से सुनी जाती है। यह देर से डायस्टली में सुनी जाती है और अक्सर इसे एट्रियल गैलप रिदम के रूप में वर्णित किया जाता है। यह रक्त के गैर अनुरूप वेंट्रिकल्स में मजबूर होने के कारण होता है, जिसका अर्थ है कि यह हृदय ध्वनि केवल उन स्थितियों में होती है जब वेंट्रिकल्स विशेष रूप से कठोर होते हैं और सामान्य रूप से आराम नहीं करते हैं। डायस्टोलिक डिस्फंक्शन शब्द इस घटना का वर्णन करता है। इसलिए चौथी हृदय ध्वनि कभी भी शारीरिक नहीं होती है। इसे हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी और सिस्टमिक हाइपरटेंशन जैसी स्थितियों में असामान्य रूप से सुना जा सकता है। अब यह हमें ट्यूटोरियल के अंत में ले आता है। अगर आपको यह वीडियो मददगार लगा हो तो सब्सक्राइब बटन को दबाना न भूलें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमेशा की तरह यहाँ रुकने के लिए